भैया भैया देखो बंदर समोसा खा रहा है, मैं जा रहा हूँ खाने। अरे मत जा, नहीं तो बंदर मारेगा। भैया मैं तो जा रहा हूँ। अरे मत जा रे। अरे बंदर मुझे भी समोसा खिला ना। नहीं खिलाएगा, लेके भागा तो ले ला। अरे मार के छोटा मार दे, पीछे भागे मारे। अरे भाई क्या हुआ? भैया बंदर हमको बहुत पीटा। क्या बंदर ने पीटा? अरे भाई रो मत, उसे नहीं छोड़ेंगे। ये ले डरा जा, उसका टांग तो सारा समोसा छीन लेना। ठीक है भैया जाता हूँ। आजा। ओए बंदर मुझे समोसा नहीं खिलाया, ये ले छक्का, तो सारा समोसा मेरा हो गया, लेके जाता हूँ। अरे चिंको समोसा लेके भाग गया भैया। अरे भाई क्या हुआ, क्यों रो रहा है? भैया चिंको समोसा लेके भाग गया। अरे चिंको बहुत बदमाश है, रो मत, उसे पार्ट 2 में बदला लेंगे। दोस्तों सब्सक्राइब करो।